अस्सलामुअलैकुम जी। आज हम जा रहे हैं सुबह सुबह मॉडल टाउन सैर के लिए। सोचा आपके लिए कुछ वीडियो बनाई जाए और आपको पॉइंट दिखाया जाए। शुरू में ही ये क्रिश्चियन का कब्रिस्तान है, उसके साथ ही माशाल्लाह ये हमारी आवाम ने बाहर पूरा क्रिकेट फेंका हुआ है। इनको चाहिए कि बॉक्स में फेंकें ताकि माहौल को गंदा ना किया जाए। इसके अलावा यहाँ से अभी तो बहुत ज़्यादा बदबू है, गुजरना मुश्किल है। और साथ में ये देख सकते हैं कि बाबा जी जा रहे हैं सैर करने, जो कि सबको करनी चाहिए और सेहत के लिए बहुत ही ज़रूरी है और बेहतर भी है। और उसके बाद ये देखें, इन्होंने चेक पोस्ट बनाई हुई है। इसके माल्टों के चारों तरफ हैं। ये चेक पोस्ट नंबर 2 है और साथ इसके पीछे ग्राउंड है। ये काफ़ी मशहूर है, इसका नाम अभी इन्होंने चेंज किया है, कैप्टन सरोज शहीद ग्राउंड रख दिया। और ये आप अंदर से इसको अगर देख सकें तो ये साथ ही इन्होंने ट्रैक बना दिया लोगों के सैर वगैरह करने के लिए। और सेंटर में घास गया, इधर लड़के संडे वाले दिन गेंद बैट खेलते हैं या जो भी फुटबॉल वगैरह खेलना हो वो भी खेल सकते हैं। और अभी तो फ़िलहाल ये बंद है, संडे को ओपन होती है। ये प्ले ग्राउंड के बाद उसके थोड़ी ही दूर जेंट्स के लिए पार्क बनाया हुआ उन्होंने, जिसका नाम बैतुल करम पार्क है, जो कि मस्जिद के नाम से रखा गया। और ये बाबा जी एक्सरसाइज कर रहे हैं, जो कि मशीनरी उन्होंने चंद माह पहले लगाई है। इतनी ज़्यादा तो नहीं है पर गुजारे के लिए ठीक है। और ये दूसरी तरफ उन्होंने बैठने के लिए टेबल वगैरह लगाए हुए हैं। और ये इस तरफ बाई सैर तफरी के लिए आए हुए हैं सुबह सुबह। और इसकी दूसरी साइड पे कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है अभी। और ये तीसरे नंबर पर आ जाती है अब लेडीज़ पार्क, जो कि सिर्फ औरतों और छोटे बच्चों के लिए, बड़े बच्चों का आना अलाउ नहीं है इधर। यहाँ भी अभी फ़िलहाल तो कंस्ट्रक्शन का काम जारी है, ये आप देख सकते हैं। ये इधर भी ट्रैक वगैरह बना रहे हैं, मज़ीद काम चल रहा है अभी। और ये मस्जिद के साथ में बनाई हुई है पार्किंग, जो नमाज़ी हज़रात के लिए भी है और फ़िल्टर वालों के लिए भी है, जो कि गाड़ी खड़ी कर सकें इधर। और ये साथ ही मस्जिद का मेन गेट है। मस्जिद माशाल्लाह बहुत प्यारी है। और इधर दूसरी तरफ फ़िल्टर है, जो कि बहुत ही बड़ा, मुझे नहीं लगता कि इससे बड़ा कोई फ़िल्टर होगा सियालकोट में। और पानी भी इसका काफ़ी अच्छा है, जो लोग इधर से पानी लेके जाते हैं वो तो जानते होंगे। ये इसकी दूसरी साइड पे भी फ़िल्टर है, ये आप देख सकते हैं। मिलेंगे इंशाल्लाह न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।